जी अस्सलाम वालेकुम, टोयोटा फोर्ट मोटर्स। आप देख रहे हैं टोयोटा फोर्ट मोटर की क्लाइंट डायरीज नई एपिसोड। मेरे साथ इस वक्त जो है वो बेसिकली टोयोटा लवर क्लाइंट और टोयोटा के बहुत पैशनेट फॉलोअर क्लाइंट मौजूद है। तो इनके बारे में थोड़ा जानकर पूछेंगे किस तरीके किस मकसद के लिए आए हैं। सर आपका नाम क्या है? अहमद शबीर साहब। तो अहमद भाई, आप टोयोटा फोर्ट मोटर्स किस लिए हैं? मैं देखने आया हूँ जो इंटरेस्टेड जिसमें ब्रांडी में न्यू मॉडल में 1.8 1.8 सनरूफ के साथ। हाँ जी ठीक है। वो नहीं तो फिर वो दूसरा ऑप्शन मैंने रखा स्पेशल एडिशन। ठीक है। तो आपको टोयोटा फोर्ट मोटर्स के बारे में किसने गाइड किया, कैसे पता चला? ये मुझे मेरे कजन ने गाइड किया था और मैं इधर से गुजरा था तो मैंने कहा इवेंट चल रहा है साथ ही फेस्टिवल। हाँ जी मैंने कहा विजिट करना है। ठीक है। तो आप टोयोटा फोर्ट मोटर्स के स्टाफ से सेटिस्फाई हैं? कोऑपरेटिव स्टाफ है, बहुत अच्छा उनका कॉपरेशन उनकी बहुत अच्छी है और डीलिंग बहुत अच्छी है। चलिए ठीक है। तो आप मतलब उम्मीद करते हैं कि डील हो जाएगी आप? हाँ इंशाल्लाह वही विश यू बेस्ट ऑफ लक और उम्मीद करते हैं कि आप डील हो जाएगी। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया।